नमस्ते, मेरा नाम है ट्विशा और आज मैं आप सभी को बताऊंगी कि भूकंप कैसे आता है। चलिए शुरू करते हैं। भूकंप को भूचाल और जलजला के नाम से जाना जाता है। जब पृथ्वी हिलती है उसे भूकंप कहा जाता है। कई साल पहले पृथ्वी भी एक सूरज की तरह एक आग का गोला थी। आज भी पृथ्वी के अंदर बहुत सारी लेयर है। उनमें से सबसे ऊपर वाली लेयर तो ठंडी हो गई, जिसमें आज हम सब लोग रहते हैं, परंतु आज भी उसके अंदर की लेयर गर्म है। जो अंदर की लेयर है उसमें मैग्मा होता है। जब वर्षा आती है तब पानी अंदर चल जाकर मैग्मा में मिल जाता है और उससे भाप बनती है। भाप बहुत ताकतवर होती है। जो भाप होती है वो बाहर आने की कोशिश करती है और कभी कभार वह आ भी जाती है। जब भाप बाहर आती है उसे भूकंप, तब पृथ्वी हिलती है और उसे भूकंप कहा जाता है। धन्यवाद। लाइक, सब्सक्राइब, शेयर करना मत भूलना। बाय। नमस्ते।